जंगलों के बीच में एक गांव था। गांव बहुत ही बड़ा था क्योंकि गांव में सभी के घर दूर दूर फैले हुए थे, इसीलिए गांव बहुत ही बड़ा दिखता था। उस गांव में बबलू अपने ट्रैक्टर में खेतों से लकड़ियां को ले जा रहा था। तभी जंगल से एक हाथी गाना सुनते सुनते गांव में घुस गया और उसे बबलू ट्रैक्टर चलाते चलाते देख रहा था। हाथी तो अपनी आंखें बंद कर रखा था और गाने को सुनते सुनते गांव में घुस गया था। वह गाने में इतना ज़्यादा मदहोश हो गया था कि उसे जंगल से गांव में घुसने का कोई अंदाज़ा नहीं था और उसे गांववासियों देखकर हंसने लग गए। लेकिन हाथी राजा को बिल्कुल भी इसकी खबर नहीं थी। वह सुनते सुनते और दूसरे जंगल में निकल जाता है और उसे देखकर हिरन, हाथी, बंदर सब देखकर हंसने लगते हैं क्योंकि उसे हर कोई आवाज़ देने लगता था, लेकिन वह तो अपने कानों में गाने सुनने में व्यस्त था। आँख बंद करके चलते चलते वह एक नदी पे गिर जाता है और गिरने के बाद उसे एहसास होता है कि वह पानी में गिर गया। तभी सभी जानवर मिलकर बहुत ही ज़्यादा हंसने लगते हैं। यह हाथी अपने होश खो बैठा है। वह किसी का नहीं सुनता था। बस उसे इंसानों वाली दुनिया काफ़ी ज़्यादा पसंद हो गई थी। जंगलों में सभी जानवर एक दूसरे से यही बातें किया करते थे कि हमें किसी भी प्रकार से इंसानों पर भरोसा नहीं करनी चाहिए। इंसानों के पास आधुनिक तकनीक और कई प्रकार के हथियार होते हैं जो हमें नुकसान पहुंचा सकते हैं। हमें इंसानों से दूर रहने में ही भलाई है। इस प्रकार वे आपस में बात करते रहते हैं। लेकिन गुग्गू हाथी ये तो अपने गानों में मस्त था। फिर अगले दिन सुबह सुबह हाथी, खरगोश और हिरन, जंगल में अगर सबसे ज़्यादा समझदार था तो हाथी था और हिरन और खरगोश था। ये आपस में बात करने लगते हैं कि हमें अपने जंगल की सुरक्षा हमें कैसे करनी चाहिए, क्योंकि गाँव में आदमियों की तादाद बढ़ती जा रही है और हमें नुकसान पहुंचाने की साजिशें बहुत ही ज़्यादा बढ़ते जा रही है। तो हमें उस चीज़ से किस प्रकार निपटारा करना है। इस प्रकार हाथी कहने लगता है कि अगले दिन सुबह सुबह खरगोश जब पानी पीने के लिए तालाब जाने लगता है, तब गांव का एक आदमी कुल्हाड़ी लेके उसकी तरफ आने लगा। खरगोश तो बहुत ही ज़्यादा डर जाता है और वहाँ से अपनी जान बचाने के लिए भागने लगता है, क्योंकि उस आदमी के हाथों में कुल्हाड़ी था और कुल्हाड़ी से तो कुछ भी कर सकता था। लेकिन वह वहाँ से अपने खेत की ओर जा रहा था। खरगोश बेचारा भागे भागे पेड़ के नीचे आके बैठ जाता है। तभी हिरन वहाँ आ जाता है और हिरन उनसे कहने लगता है कि खरगोश भाई, तुम इतने ज़्यादा घबराए हुए क्यों हो? तुम्हें क्या हुआ है? खरगोश कहने लगता है कि भाई मैं तो सवेरे सवेरे तालाब के पास पानी पीने के लिए गया था कि वहाँ अचानक से एक आदमी कुल्हाड़ी लेके आ पहुँचा। तभी हिरन कहने लगता है, खरगोश भाई तुम चिंता ना करो, हम इसके बारे में ज़रूर चर्चा करेंगे।
ऐसा कह के हिरन वहाँ से आ जाता है और ये सारी बातें वे हाथी को बताने लग जाता है। तभी वहाँ पे गीद बंदर भी आ पहुँचते हैं। हाथी, हिरन और गीद सब आपस में बातचीत करके कहने लगते हैं कि कोई भी इस जंगल से दूसरे जंगल नहीं जाना है और जंगलों में रहना है, निगरानी से रहना है, क्योंकि शिकारी किसी भी वक्त शिकार करने के लिए जंगल में आ पहुंचता है। इसीलिए हमें आंखें खुली करके सोना चाहिए। हाथी इस प्रकार बात करता रहता है और हिरन, गीद भी ऐसी एक दूसरे से बात करके समझाने लगते हैं। आखिर हमारे पास इंसानों के जैसे कोई औजार नहीं है, हम उन्हें नुकसान नहीं पहुंचा सकते। इस प्रकार हाथी कहने लगता है कि अगले दिन जब खरगोश चारे की तलाश में जाता है कि अचानक वही बात फिर से हो जाती है कि शिकारी अचानक से खरगोश के सामने आ पहुंचता है। अब शिकारी के हाथ में जाले थी। खरगोश उसे देखकर बहुत ही ज़्यादा डर जाता है, क्योंकि हाथी राजा इसी के बारे में समझाया था। अब किसी न किसी प्रकार से खरगोश वहाँ से भागने लगता है। शिकारी के हाथ में तो बहुत ही बड़ा अब खरगोश वहाँ से जाल से भागने की कोशिश करने लगता है। आखिरकार वह खरगोश जाल के अंदर आ पहुँचता है, लेकिन उसमें से बच जाता है और भागते भागते वह दूसरे जंगलों में पहुँच जाता है। खरगोश बहुत ही ज़्यादा घबराया हुआ रहता है। वह अपनी जान किसी भी प्रकार से बचाना चाहता था। वह वहाँ से निकल के किसी न किसी प्रकार से अपनी जान बचा के भाग निकलता है कि भागते भागते वह एक गांव में पहुँच जाता है। हालांकि हर आदमी शिकारी नहीं होता। तभी उसे भागते भागते गांव के कुछ लोग देख लिया करते हैं और खरगोश की परेशानी को देखकर गांव वालों भी समझ जाते हैं। उनकी रक्षा करने के लिए गांव वाले एक सुझाव वाला निर्णय लेते हैं। खरगोश को समझाने लगते हैं कि हर इंसान शिकारी नहीं होता। तुम्हें डरने की कोई बात नहीं है, हम तुम्हारी रक्षा करेंगे। तुम यहाँ सुरक्षित हो। ऐसा कह के गांव के मुखिया और गांव के सदस्य खरगोश को समझाने लग जाते हैं। तभी वहाँ से खरगोश सुरक्षित महसूस करके वह वहाँ से निकलने लगता है और गांव वालों जंगलों की रक्षा करते हुए आपस में निर्णय लेते हैं कि जंगल है तो हम सब हैं। जंगल, जीव जंतु, पेड़ पौधे के वजह से आज हम जिंदा हैं। आखिर जानवर भी एक इंसानी की जैसे है, हमें उसे हर शिकारियों से बचाना चाहिए। ऐसा करके वो वहाँ से चले जाते हैं। तभी अगले दिन सुबह सुबह रामू अपनी बैलगाड़ी लेकर खेत की ओर जाने लगता है, क्योंकि खेतों में उसकी लकड़ियाँ और कुछ फसलें फंसी हुई होती है। वह धीरे धीरे अपनी बैलगाड़ी को लेकर
जाने लगता है। तभी वहाँ से खेत से अपनी घास भूस को लेकर वापस आते ही रहता है कि रास्ते में उसे उसके पड़ोसियाँ मिल जाती हैं। बबलू से कहने लगता है कि बबलू भाई, जरा तुम अपनी बैलगाड़ी थोड़ी देर के लिए रोकोगे? क्या तुम्हें भी हमारी तरह इस जंगल को बचाने के बारे में कुछ सुझाव है? बबलू कहने लगता है, हाँ क्यों नहीं, हम सब मिलकर इस जंगल की रक्षा करेंगे। आखिरकार ये हमारा फर्ज है।